Hello kids. Welcome to PS classes. Our objective is to create love for education. Let's begin with the video. हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? स्वागत है सभी बच्चों का मेरे चैनल पे। वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा नाम है पिंकी सिंगल और हम कर रहे हैं फोनिक्स। फोनिक्स में कर रहे हैं हम हमारे इनिशियल ब्लेंड्स, फाइनल ब्लेंड्स और कुछ डिफरेंट ब्लेंड्स बेटा। तो आज का जो हमारा ब्लेंड है वो हमारे इंग्लिश का ऐसा ब्लेंड है जो सबसे ज्यादा साउंड देता है। फाइन, तो वो क्या है चलिए देखते हैं। वो है हमारा OUGH का कॉम्बिनेशन। यस, OUGH का कॉम्बिनेशन देता है हमें 6 टाइप्स ऑफ साउंड। कितने साउंड है इसके? 6 टाइप ऑफ साउंड्स। तो देखते हैं क्या क्या साउंड है इसके बेटा। चलिए स्टार्ट करते हैं। OUGH हमें देता है ऑ का साउंड। पहला साउंड है ऑ। ऑ जैसे थ ऑ च, थॉट। थ ऑ च, थॉट। थ ऑ च। तो यहां कौन सा साउंड आया? ऑ। थॉ, थॉट। फाइन। दूसरा साउंड है ओ। ओ द, ये द ओ दो। फाइन, यहाँ पे ओ का साउंड है। नेक्स्ट है ऊ। ऊ थ्र ऊ थ्रू। थ्र ऊ थ्रू। ओके, ये हमारा तीसरा साउंड। फोर्थ साउंड है आओ, जैसे होता है हमारा काओ। फाइन। बाओ, वर्ड कैसे है ये? ब आओ, बाओ। ओके, नेक्स्ट है अफ। अफ यानी र अफ, रफ। जैसे स्टफ वाला अफ अफ होता है वैसे रफ। उसके बाद है ऑफ। कॉफ, क ऑफ, कॉफ। तो ये हमारे 6 साउंड ऑफ OUGH। जो हमारा ये OUGH का कॉम्बिनेशन है ये हमें 6 टाइप ऑफ साउंड्स देता है। इसके कितने साउंड्स हैं? 6। ओके, चलिए अभी थोड़ा डिटेल में इनके वर्ड्स देख लेते हैं। तो चलिए वर्ड्स देख लेते हैं बेटा। तो मैंने आपको क्या बताया था, हमारे 6 टाइप ऑफ साउंड्स हैं OUGH के। तो सबसे पहले हम इसका लेते हैं ऑ का साउंड। ठीक है, ऑ। तो फर्स्ट वर्ड क्या है हमारा? थ ऑ च, थॉट। फाइन, थॉट। थ ऑ च, थॉट। ब ऑ च, बॉट। फ ऑ च, फॉट। ब्र ऑ च, ब्रॉट। तो इन सभी वर्ड्स में हमारा साउंड क्या है? ऑ। ऑ का साउंड है। अब देखते हैं सेकंड साउंड है हमारा ओ का साउंड। फाइन, ओ का साउंड जैसे द ओ दो, ड ओ दो, थ ओ थो रो, थोरो। फाइन, ऑल द ओ, ऑल दो। फाइन, तो वर्ड्स क्या है हमारे? दो, जो, थोरो, ऑल दो। तो इनमें OUGH लास्ट में हमें ओ का साउंड दे रहा है। फाइन, जैसे इसमें ओ का था इसमें ओ हो गया। और इधर ऊ का साउंड है, जैसे थ्र ऊ। तो ये मोस्ट कॉमन वर्ड एक ही है इसमें, ऊ, जिसमें ऊ का साउंड आता है थ्रू। या अगर कंपाउंड वर्ड देखेंगे तो ब्रेक थ्रू। तो अगेन अगर कंपाउंड वर्ड देखेंगे तो ब्रेक थ्रू, THROUGH। इसमें ब्रेक थ्रू, कंपाउंड वर्ड में भी थ्रू ऊ का साउंड आ जाएगा। फाइन, तो इस तरह से बेटा ये हमारे 3, अगले 3 भी देख लेते हैं। उससे पहले इसको अच्छे से रीड कर लेते हैं। कौन कौन सा है ये? ऑ का साउंड, थॉट, बॉट, फॉट, ब्रॉट। और ओ के साउंड में दो, जो, थोरो, ऑल दो। और ऊ के साउंड में थ्रू या ब्रेक थ्रू। ओके, अब देखते हैं अगले नेक्स्ट 3 साउंड। जी बेटा, अब देखते हैं हमारे नेक्स्ट 3 वाले कौन से साउंड हैं। यानी पहले 3 हम कर चुके हैं, अब ये 3 और हमारे क्या क्या हैं वो भी देख लेते हैं बेटा। इनके वर्ड्स देख लेते हैं। हमारा 4th साउंड है आओ। OUGH हमें देता है आओ का साउंड, जैसे होता है काओ में। फाइन, तो इसे कैसे पढ़ेंगे? ब आओ, बाओ। ड्र आओ च, ड्राउट। प्ल आओ, प्लाउ। ओके, फाइन। तो इन वर्ड्स में हमारा OUGH का जो कॉम्बिनेशन है वो हमें आओ का साउंड दे रहा है। आ ओ, आओ, जैसे काउ में। अफ, अब इसमें कौन सा साउंड है? अफ। अफ जैसे ई न अफ, इनफ। र अफ, रफ। च अफ, चफ। स्ल अफ, स्लफ।
ये लास्ट 6 साउंड है, इसमें ऑफ, ऑफ यानी क ऑफ, कॉफ, ट्र ऑफ, ट्रॉफ। ओके, तो चलिए रिवीजन कर लेते हैं एक बार फिर से बेटा। इसमें हमारा OUGH आओ का साउंड दे रहा है, जैसे वर्ड है हमारा बाओ, ड्राउट, प्ल आउ, प्लाउ। ओके, और इसमें अफ का साउंड है इनफ, रफ, टफ, स्ल अफ, स्लफ। ओके, और इसमें ऑफ का जैसे कॉफ, ट्रॉफ। ओके, तो ये है हमारे OUGH का, यानी हमारे इंग्लिश में OUGH का कॉम्बिनेशन ही एक ऐसा कॉम्बिनेशन है जो सबसे ज्यादा साउंड देता है, यानी 6 टाइप ऑफ साउंड्स देता है ये हमने आज देखा। इन वर्ड्स को अच्छे से रीड करिए बेटा, लिखने की प्रैक्टिस करिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में अगले ब्लेंड के साथ या अगले साउंड के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।